हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू Sscmathon टाइम एंड डिस्टेंस का प्रीवियस ईयर क्वेश्चन सीरीज चल रहा है। ये का बात है ssc-cgl Tier 1 2016 में पूछे गए थे। क्या दिया हुआ देख लेता है। द टाइम टेकन बाय ए ट्रेन 160 मीटर लॉन्ग रनिंग एट 72 किलोमीटर पर आवर इन क्रॉसिंग एन इलेक्ट्रिक पोल इन। जब भी कोई ट्रेन किसी इलेक्ट्रिक पोल को या फिर किसी पेड़ को या फिर किसी पोस्ट को अगर क्रॉस करता है, मतलब खुद के लेंथ को क्रॉस करता है, ट्रेन अपने लेंथ को क्रॉस करता है। तो ट्रेन अपने लेंथ को क्रॉस कर रहा है, मतलब सर एक काम करते हैं, इसका खुद का लेंथ कितना 160 मीटर पर सेकेंड, 160 मीटर। अब स्पीड कितना 72 किलोमीटर प्रति घंटा। तो इसको 5/18 से गुना कर दो। तो 18 से कितना होता है सर 18, 8 चौके 32, 4 72 होता है, 4 चौके 16 40 होता है। तो 5 से 5 8 40। कितना सेकंड में क्रॉस कर लेगा? 8 सेकंड में ये क्रॉस कर लेगा। किसे? उसी पोस्ट को, यानी कि इलेक्ट्रिक पोल को। ऑप्शन नंबर 1 इज द करेक्ट आंसर। क्या क्लियर हुआ आपका? कोई डाउट है इसमें? आशा करते हैं कोई डाउट नहीं है। अगर डाउट भी रहता है तो आपको कहाँ पे पूछना है? एग्जाम पोर्टल sscmathon@gmail.com पे पूछ लेना है। ठीक है सर, थैंक यू, बाय बाय, स्टे ट्यून्ड फॉर द नेक्स्ट क्लास।